कुछ ऐसे भी लोग थे जो एसेंशियल सर्विसेज में थे, जैसे कि डिलीवरी बॉय हैं। अगर खाने की ज़रूरत है तो आप ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। टाइम ज़रूर लगा इन लोगों को, पासेस वासेस बनने में थोड़ा वक्त लगा, लेकिन पास इशू होने के बावजूद इनके पास काम नहीं है। और यहाँ से जो ऑर्डर आने चाहिए, क्योंकि ये मार्केट विवेक विहार के करीब कड़काडूमा है और कड़काडूमा के पास राम विहार, ये उधर की मार्केट है, बड़ी मार्केट है। तांता बहुत लगा रहता था, भीड़ बहुत भर के रहती थी। और अब जो हाल है इनका, सिर्फ ऑर्डर का इंतज़ार कर रहे हैं। क्यों दोस्त, ऑर्डर तो आ रहे होंगे? दूर से बताइएगा। नहीं हुआ। अच्छा, अभी तक तो नहीं हुआ। तो दिन में कितने आ रहे होंगे? 5-7 आ जाए। 5-7 आ जाते हैं। तो एक के पास 5-7 आते ही ओवरऑल? बस ओवरऑल में ही है सब। तो सारे ओवरऑल में बड़ी विचित्र और विकट स्थिति है। तो आराम से बैठते, अगर जब इतने कम ही ऑर्डर हैं। इस टाइम कमी तो है, पहले जो काम था उससे तो कम ही काम हो रहा है। अच्छा, वो बात निकल कर नहीं आ पा रही है। है कि कस्टमर मंगा नहीं रहा, डर भी है लोगों में, खौफ। हाँ, ये बात भी सही है कि लोगों में डर भी है। अब ये देखिए, क्या डिलीवरी लेके जा रहे हो? जी सर। अच्छा, क्या कुछ आ रहा है नहीं आ रहा? हाँ, पहले दिन में कर देते 700-800 का काम, अब 500 का 400 का हो रहा है। बच्चे तो पाल ही रहे हैं कम से कम। हाँ, मतलब आना ज़रूरी है। गवर्नमेंट ने ये तो कर दिया, चलो आप काम कर सकते हो, बच्चे पाल सकते हो फिलहाल। हाँ। बाकी ठीक है, जो अब पहले ज़्यादा था, अब थोड़ा कम है। जो ऑर्डर थे वो उसका बन नहीं पा रहा है वो हिसाब हाँ, से। वो अब ये तो नहीं बन पाएगा अभी। हाँ, तो क्योंकि टाइम लगेगा। और इसी तरीके से ये भी है। क्यों दोस्त, कहाँ से आते हो आप? ब्रह्मपुरी से आते हैं। ब्रह्मपुरी से इधर आते हो आने में? पासे सब आपके बने हुए हैं। तो ऑर्डर तो अच्छा। तो पब्लिक कैसे, मतलब उसको सैनिटाइज आप जब लेते हो या देकर? हाँ, सैनिटाइज भी करते हैं। और हाँ। वो कि नो कॉन्टैक्ट डिलीवरी कंपनी ने चालू किया है। इसमें फ़ोटो क्लिक करके और फिर हम डिलीवर कर देते हैं। कस्टमर आएगा, अपना ऑर्डर लेके चला जाएगा। अच्छा, तो वो एक पॉइंट होता है, उसके बारे में बताओ। वो पॉइंट होता है जहाँ पर छोड़ना होता है? यस, डिलीवरी कस्टमर जो होता है उसका डिलीवरी पॉइंट है, उसका मकान या एड्रेस, नंबर प्लेट, उन्हीं पर रख के फिर फ़ोटो क्लिक करते हैं हम लोग। फ़ोटो क्लिक करने के बाद फिर वो उसके पास पहुंचती है, वो फिर अपना ऑर्डर ले लेते हैं। अच्छा। ये हाँ, अच्छा, ये तरीका है। अच्छा, हाथ में लेके जाते हो तो सब तो, क्योंकि आपको तो कई जगहों पर जाना कई पड़ता है। जगह पे जाना पड़ता हाँ। है। इसमें नो कॉन्टैक्ट डिलीवरी चालू कर रखा है। अच्छा, नो कॉन्टैक्ट डिलीवरी इसीलिए शुरू की है। क्यों दोस्त, क्या बोलोगे? आप कहोगे? बताओ, गुजारा कर पा रहे हो? तुम तो क्या घर लेके चीज़ें जाते हो, क्या तो आप बताओगे क्या स्थिति है, अपना अनुभव? कुछ भी नहीं है, ऑर्डर एक आध ऑर्डर आ जाता है तो बाहर देते हैं, काम ही नहीं है। अच्छा, बाकी ऐसे ही रहता है, बैठे इसी तरीके से आप सब वक्त निकल जाता है। बड़े फ्री इनफॉर्मल होकर मास्क उतार के आराम से खड़े हुए हो यार। बस ऐसे ही है, फिर ये अच्छा, नहीं आ रहा। चलिए, काम वाम नहीं है। और सही बात है, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है, लॉकडाउन है अपने आप में, जो बड़ी विकट और विचित्र परिस्थिति है। अचानक ही चलते चलते एक स्थिति और बन गई यहाँ पर। आप देख सकते हो कि जो बेचारे बंदर हैं यहाँ पर, जिनको ये लाए हुए हैं, इनको भी खाने के लिए इस वक्त में चाहिए। जी बताइए, कुछ नहीं हो पा रहा होगा? कुछ नहीं चल रहा काम। हाँ, नहीं चल रहा बाबू जी, बिल्कुल भी। तो मना नहीं कर रहे, पुलिस मना नहीं कर रही है आपको? नहीं। अच्छा, कहता रहा, मैं कहता रहूँ। तो कुछ खाने पीने को कुछ मिल पा रहा है? नहीं मिल रहा जी, मिल रहा जी, कुछ ऐसे ही हो रहा जी काम वाम। और जी क्या करें, गरीब आदमी क्या करें। हाँ, और इनका बेचारों का, जिनको आप लिए घूम रहे हो? बस। हाँ भाई, पैसे तो ले रहे हो, तुम्हें खाना भी मिल रहा होगा, कि दिल्ली में कमी नहीं है खाने की। कमी तो है बाबू जी, हाँ। मगर वो खिचड़ी चावल दे रहे हैं। अच्छा। अच्छा। में ना रोटी ना कभी मत दे रहे, ना कुछ नाम भेज रहे बाबू जी। अच्छा, गरीबों को कुछ। तो कहाँ रहते, कहाँ हो? ये जी शाह गार्डन कलंदर कॉलोनी में। अच्छा, कलंदर कॉलोनी में। हाँ। तो वहाँ पर सर्विस नहीं पहुँच पा रही है? नहीं बाबू जी, कुछ नहीं, आटा नहीं मिल रहा, ना कुछ मिल रहा भाई साहब। गरीब आदमी को आटा भी नहीं मिल रहा, बात है ना, चने कुछ भी नहीं मिल रहा। अभी हम जिन जगहों पर गए वहाँ पर तो भीड़ लगी हुई है, खाना मिल रहा है। और 10 से 12 लाख लोगों की बात है, 3000 पॉइंट पूरे दिल्ली में बनाए गए हैं। नहीं जी, कुछ भी ना, और हमारे कॉलोनी में कुछ भी ना बनना जी। चावल खेती खाने वाले आप बच्चे, एक छोटा बेटा, उनको आटा नहीं मिल रहा, ना नाश्ता, ना पैसे, ना कुछ, ना दूध मिल रहा बच्चों को भाई साहब। तो कुछ नहीं। देखिए, इन्होंने जो अपने हालात बताए हैं, अपनी जो स्थिति बताई है, इसका भी जाकर जायज़ा लेंगे, उधर समझेंगे। दिलशाद गार्डन यहाँ से थोड़ी दूरी पर है। हाँ। आपको ये बता दूँ कि एक महिला जो सऊदी अरब से आई थी, हाँ जी। वो दिलशाद गार्डन का ही कोरोना केस था। तो वहाँ पर भी हम लोग जाएंगे, क्योंकि ख़बर आप तक पहुँचाएंगे, सूचनाएं आप तक पहुँचाएंगे। और इनकी जो कलंदर कॉलोनी है, वहाँ पर भी समझेंगे जाकर क्या स्थिति है। लेकिन इस वक्त में जो एनिमल्स को साथ लेकर ये घूम रहे हैं, वो भी अपने आप में एक बड़ी दर्दनाक कहानी है इसकी, कि एक जानवर बंधे हुए हैं और उनको खाने को मैसर नहीं है, खाने को नहीं मिल पा रहा है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं और क्या स्थिति है, आइए।